पानी बचत करने का किसान ने लगाया बहुत ही सुंदर और प्राचीन दिमाग, जिससे बाढ़ वर्षा के पानी से खेत खलिहान घर सभी को बचाया जा सकता है और पानी को भी हम भूजल की वृद्धि कर सकते हैं। देखिए किसान की तकनीक किस तरह से पूरी क्षेत्र में बारिश का पानी से पूरी लबालब भरा हुआ है, जो पानी आसानी से वो भूमि अंतर्गत भेज रहे हैं कुआं के माध्यम से।